आधे से ज़्यादा भारत में यह न्यूज़ तेजी से फैल रही है कि दिल्ली का सबसे मेजर स्टेशन न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन को बंद किया जा रहा है। पूरे सोशल मीडिया पर यह बात फैल रखी है। न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन से किसी भी ट्रेन की बोर्डिंग नहीं हो पाएगी, ना दूसरी ट्रेन इस स्टेशन पे आ पाएगी। सभी ट्रेनों को शिफ्ट कर दिया गया है निजामुद्दीन सराय रोहिला, आनंद विहार और दिल्ली कैंट। न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन का वर्ल्ड क्लास डेवलपमेंट होने जा रहा है। यह 4 साल के लिए बंद कर दिया है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। जो ट्रेन में दिल्ली आते हैं उनको यह बात पता होनी चाहिए कि न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन कुछ दिनों बाद में बंद होने जा रहा है।